हमारे पास दोस्तों एंटॉर्क है 125 और हम इसका क्लच खोलने वाले हैं, क्योंकि क्लच में से दोस्तों जो है साउंड आ रहा है। अब हम चेक करते हैं क्या साउंड ऐसा ही है या रूलर वगैरह का है। अगर रूलर का होगा तो उसमें हल्का हल्का हम ग्रीस लगा के इसको फिट कर देंगे। मतलब क्लच की सर्विसिंग किस तरीके से होती है मैं आपको प्रॉपर मायने में ये दिखाने वाला हूँ। क्लच की सर्विसिंग किसे कहते हैं और क्या होता है क्लच की सर्विसिंग। इस वाले हम क्लच का टापा खोलते हैं इसका, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। 8 नंबर के जितने भी ये नट हैं सब खोल लेंगे 8 नंबर की गोटी से, बड़ी प्यार से ये खुल जाते हैं। इसको खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ, पहले नट खोल लेता हूँ मैं। दोस्तों हमने एंटोर का क्लच खोला, एंटोर क्लच खोलने के बाद दिखा तो दोस्तों ये देखिए ये सील वगैरह भी इसमें लीक है, ये देखिए। तो इसमें से आवाज़ आ रही थी, तो हम चेक करते हैं क्या हो सकता है इसका। ये देखिए ये पूरा जो है ये लीकेज हो रही है, ये देखिए ये सील लीक है। अब इसका हम पूरी तरीके से बिल्कुल एकदम बढ़िया तरीके से सर्विसिंग करने वाले हैं और ये जो भी लीकेज है हम इसको सही करने वाले हैं। इससे पहले हम इन दोनों चीज़ों को खोल लेंगे, पुल्ली को और अपना वाइब्रेटर को हम खोल लेते हैं गन मशीन से, और उसके बाद प्रॉपर तरीके से जो सोइल डलने की है वो डालेंगे और पुल्ली वगैरह चेक करते हैं। तो जैसा कि हमने वाइब्रेटर का दोस्तों जैसा कि नट भी हमारा खुल गया, ये देखिए यहाँ भी दोस्तों ये जो ऑयल भरा पड़ा है, ये देखिए ये हमारी क्लच की बेल्ट है। बेल्ट तो सही है, बेल्ट तो ओके चल जाएगी, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। क्लच शू भी चल जाएंगे, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। हल्का से इनको पेट्रोल मार के बढ़िया तरीके से इसकी सफाई करके फिर हम इसको दिखाएंगे। और ये सील वगैरह जो लीकेज हैं ये हमारी गोलियां हैं, देखते हैं इसको क्या करना पड़ता है। ये भी चलने लायक ही हैं दोस्तों। सबसे पहले हम इस प्लेट को खोल लेते हैं। जो हमें सील वगैरह जो लग रहा है उसको चेंज करनी पड़ सकता है। दोस्तों हमने नट खोला ये वाला यहाँ से, तो ये लंबा नट लगा रखा है, ये देखिए नट की हालत। ये नट जो है जाके टाइमिंग चेन में लग रहा होगा, ये देखिए इसकी हालत। ये कई बंदे ने क्लच खुलवाया होगा, तो ये नट जो है इसने लंबा यूज़ कर लिया है और ये सीधा जाके उसमें लग रहा है। सो चलिए खोलते हैं फिर चेक करते हैं इसको। चलिए जैसा कि हमने दोस्तों ये खोल लिया है, तो हमें इसकी पैकिंग जो है ये चेंज करनी पड़ेगी। और ये जो इसकी प्लेट है ये वाली देखिए सील लीक कर रही है, ये साफ पता चल रहा है। यहाँ से ऑयल आ रहा है सीधा नीचे आ रहा है ना, तो इसका मतलब ये सील ख़राब है। तो इसको हम पैकिंग और सील दोनों चेंज करते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। हमने जो है ये भी खोल लिया है और इसके साथ में ये होता है, यहाँ लगा होता है मट्टी के लिए। ये देखिए इसको मैं निकाल के आपको दिखाता हूँ एक बार कि किसमें कितनी मट्टी होती है। ये देखिए कितनी मट्टी होती है, देखिए। ये मैं पूरा पेट्रोल से धोने वाला हूँ, ये और तुम्हारा क्लच से मारूंगा, बेल्ट को साइड रख देते हैं। बाकी ये पूरी प्लेट वगैरह सब पेट्रोल से धो के फिर मैं आपको दिखाता हूँ पूरी सफाई के बाद कैसे काम होगा। दोस्तों जैसा कि हमने इसकी पैकिंग लगा ली है, इसकी पैकिंग लगाने के बाद हमने ये देखिए ये पूरे तरीके से साफ़ कर ली है और हमने ये जो सील है नई डाल दी है। अब इसको लगा लेते हैं फिर मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि हम ये पुल्ली बैठाने वाले हैं इसकी, और पहले हल्का हल्का हम ये लगा लेते हैं इसके रोलर। उसके बाद ये लगाएंगे और इसमें पहले बाद में हम ग्रीस का प्रयोग करेंगे। ग्रीस लगाओ। जहाँ रोलर लगते हैं वहाँ हम ग्रीस का प्रयोग करेंगे। उसके बाद ये लगेगा, ये बैठ गया, आपकी पुल्ली जो है बैठ गई है। अब हम इसको चला के देखेंगे कि फ्री चल रही है कि नहीं चल रही। ये ओके काम कर रही है दोस्तों। अब इसके बाद क्या करेंगे, स्प्रिंग लगेगा। स्प्रिंग लगाने के बाद ये हम जो क्लच शू इंस्टॉल करेंगे इसके अंदर। हमारी पुल्ली जो है बैठ गई, इस नट को टाइट कर लेते हैं और
और इसको बैठा लेते हैं। इसमें अलग अलग हम ग्रीस का यूज़ करेंगे रूलरों में। दोस्तों इसकी भी सफाई कर ली है। इसकी सफाई करने के बाद क्या करेंगे, इसका जो आगे वाला वाइब्रेटर का हिस्सा है वो लगाएंगे। वाइब्रेटर, रूलर वगैरह और बेल्ट हम इसकी इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद आगे का पोर्शन जो है हम इंस्टॉल करेंगे। दोस्तों हम ये पुल्ली नट टाइट कर लिए, पुल्ली हम लगाने जा रहे हैं। ये हमारी पुल्ली बैठ गई है। अब इसके बाद हम जो कटोरा हमने बढ़िया तरीके से धो लिया है और रेगमाल वगैरह जो है जहाँ जहाँ लगना है वहाँ पूरे मार दिया है। अब उसको फिट कर दिए। तो हमारा क्लच जो है दोस्तों ये रेडी हो गया है। ये हमारा पूरा क्लच जो है रेडी हो गया है। अब इसको क्या करना है, ये हमारा क्लच पूरा तैयार है। अब इसका वो क्लच का टापा